हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर केतन शाह अहमदाबाद गुजरात से। इस वीडियो में मैं कोविड के वक्त और कोविड के बाद जो कफ का प्रॉब्लम रहता है, ब्रीथिंग का प्रॉब्लम रहता है, या तो आप बोलो कि रेस्पिरेटरी सिस्टम रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम रहते हैं, उसमें मैंने पेशेंट ट्रीट की है वो एक्सपीरियंस और कुछ इंफॉर्मेशन मैंने कंपाइल किया है, वो बातें इस वीडियो में करूंगा। मैं आशा रखता हूं कि यंग जनरेशन को आज का ये वीडियो कोविड पेशेंट की ट्रीटमेंट में हेल्पफुल रहेगा। तो शुरू करते हैं। तो पहली मेडिसिन है जस्टिशिया। जस्टिशिया हमें पता है कि अडूसी बोलते हैं, वसाका बोलते हैं, और हम उसको खांसी में बहुत अच्छे से यूज करते हैं, हमारे घरेलू उपचार में भी। तो कोविड में क्या होता है, यूजुअली सर्दी होती है, नाक से पानी आता है, छींके आती है, और हमारी स्मेल चली जाती है, टेस्ट चला जाता है, और सर्दी के साथ खांसी होती है, आवाज बैठ जाता है, गले में दर्द होता है, और सांस लेने में तकलीफ होती है। तो जब सांस लेने में तकलीफ और खांसी, और ये तकलीफ है जब बंद रूम हो या तो वार्म रूम में तकलीफ बढ़ जाए, तब हमें जस्टिशिया यूज करना चाहिए। लेकिन यहाँ पॉइंट ये है कि जस्टिशिया बिगिनिंग में ही यूज करना चाहिए, जब डिजीज की शुरुआत हो उसी स्टेज में ही जस्टिशिया यूज करना चाहिए। और ये दवाई क्यू में, मदर टिंचर में, 6 में और 30 पोटेंसी में यूज करना चाहिए, और उसका फ्रीक्वेंट रिपीटेशन करना चाहिए। देखो, यहाँ जो मेडिसिन मैं बता रहा हूं उसका कोई ऑर्डर इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन जो सिम्टम्स मिले उसी में ही उसका यूज करना है, और ज्यादातर 30 और 200 पोटेंसी में ही ये मेडिसिन रिपीट करता हूं मैं। तो दूसरी मेडिसिन है बेलाडोना। कोविड के पेशेंट को गले में दर्द की कंप्लेन होता है, गले से ही उसकी शुरुआत मैंने काफी पेशेंट में देखी है। तो जब गला लाल हो जाता है और साथ में ड्राई कफ और खांसी रात को बढ़ जाना, कुत्ते जैसी खांसी, वूपिंग कफ मतलब काली खांसी, साथ में पेट में दर्द और चेस्ट में दर्द, और मोर्निंग एट एवरी ब्रीथ मतलब हा हा, वो ब्रीदिंग के साथ उसका आवाज आना, और ये बहुत अच्छी कफ के साथ अगर फीवर भी हो, और फीवर में भी प्यास पेशेंट को नहीं लगे, स्किन ड्राई रहती हो, रेड स्किन हो जाती है, और ये पेशेंट, बेलाडोना पेशेंट सेंसिटिव, लाइट उसको सहन नहीं होती है, आवाज सहन नहीं होता है, और जब ये बीमार होता है तो इरिटेट हो जाता है। तो ये सभी जगह पे बेलाडोना, खास करके थ्रोट पेन, खांसी, फीवर और प्यास नहीं लगना, उसमें बेलाडोना बहुत अच्छे से यूज होती है। ब्रायोनिया, ये दवाई मैंने मैक्सिमम पेशेंट में, ये कोविड के पेशेंट में बहुत सारी यूज की है, और बहुत अच्छे रिजल्ट इस दवाई से मिले हैं। तो ड्राई खांसी रहती है, इसमें ट्रेकिया में कुछ इरिटेशन होता है और उसकी वजह से खांसी शुरू हो जाती है, रात को खांसी हो जाती है, पेशेंट बैठ जाता है, और खाते वक्त या पानी पीते वक्त वॉमिटिंग के साथ खांसी होती है, और चेस्ट में पेन होता है, खांसता है तो पेशेंट को चेस्ट में पेन होता है। ब्रायोनिया में कोई भी मूवमेंट के साथ पेन बढ़ जाता है, और जो उसका कफ निकलता है वो रस्ट कलर का होता है, और पेशेंट को ऊंडे ऊंडे श्वास लेने का मन होता है, और ऊंडे श्वास लेके उसके लंग्स एक्सपांड करने का वो प्रोसेस होती है, और जो क्विक रेस्पिरेशन होता है वो डिफिकल्ट होता है, थोड़ी भी मूवमेंट करे तो उसको चेस्ट में पेन होता है। और जब भी पेशेंट वार्म रूम में आता है तो उसकी खांसी बढ़ जाती है। ड्राइनेस ऑफ द म्यूकस मेम्ब्रेन या ब्रायोनिया का बहुत अच्छा सिम्टम्स है, पूरा मुंह या तो पूरा सिस्टम उसकी ड्राई रहती है म्यूकस मेम्ब्रेन, और उसको पानी की प्यास ज्यादा लगती है। और जब ठंडे दिन खत्म होते हैं और वार्म वेदर शुरू होता है, या तो कभी भी हॉट वेदर में, समर में उसने कुछ ठंडा पी लिया या आइस खा लिया, तब जो प्रॉब्लम होता है उसमें ब्रायोनिया बहुत अच्छे से यूज होने वाली दवाई है। आर्सेनिक, ये दवाई
पता है कि लोगों ने प्रिवेंशन के लिए भी बहुत अच्छे से यूज किया है। कोविड की ट्रीटमेंट में भी बहुत अच्छे उसके रिजल्ट है। जब कफ और ब्रीदिंग प्रॉब्लम के साथ एंजाइटी और रेस्टलेसनेस ये जब हो, या तो साथ में आंखों में जलन, गले में जलन और गले में दर्द जो हो, उसमें कुछ गरम लेने से उसको अच्छा लगे और नाक से पानी आना, नाक बंद हो जाना, स्नीजिंग होना, और आर्सेनिक अस्थमा की बहुत अच्छी दवाई है। पेशेंट सो नहीं सकता है, उसको बैठ जाना पड़ता है, जैसा ही वो लेटता है उसको सफोकेशन शुरू हो जाता है और कफ में व्हीजिंग साउंड भी होता है, मिडनाइट उसका एग्रावेशन होता है। और बुखार में भी अगर पेशेंट पानी की प्यास थोड़ी थोड़ी देर पे पानी मांगे तो आर्सेनिक यूज कर सकते हैं। और आर्सेनिक में वीकनेस बहुत इंपॉर्टेंट है, एंजाइटी, रेस्टलेस एंड वीकनेस एंड बेटर बाय वर्म, ये आर्सेनिक का बहुत अच्छा इंडिकेशन है। उसको भी मैं 30 पोटेंसी में ज्यादातर यूज करता हूँ। एंटम आर्स एंड एंटम टार्ट, एंटीमोनियम टार्ट। एंटीमोनियम टार्ट में पेशेंट को कफ जमा हो जाता है और वो कफ जमा होने की वजह से लंग्स पैरालिटिक कंडीशन हो जाने की वजह से कफ निकाल नहीं सकता है। ऐसे कंडीशन में एंटम आर्स और एंटम टार्ट आप दे सकते हो, और उसके लिए अलग से मेरा वीडियो है, वो आप अलग से देख सकते हैं। स्पोंजिया, ये दवाई भी मैंने बहुत खास करके खांसी के पेशेंट में यूज किया है। पेशेंट क्या बोलता है कि साहब अभी तक मुझे खांसी नहीं आती थी, लेकिन अभी आपसे बात करने लगा हो तो मुझे खांसी शुरू हो गई है, और गले में कुछ इरिटेशन होने की वजह कुछ खुजली जैसा आता है और उससे खांसी हो जाती है। और खांसी के साथ नाक से पानी आना या तो नाक बंद हो जाना और गले में कुछ टिकलिंग सेंसेशन, इसलिए गला बार बार उसको साफ करने का मन होता है। इसमें भी एंजाइटी और फियर है पेशेंट को। और ड्राई बार्किंग, कुत्ते जैसी खांसी, विजिंग साउंड, विस्लिंग साउंड, और पूरा ड्राइनेस फील होता है। और खांसी कब बढ़ती है? जोर से बोलने से, गाना गाने से, बात करने से, और कुछ भी वो खाता पीता है तो उसकी खांसी में आराम होता है, और चेस्ट में वीकनेस फील होता है, और ये वीकनेस की वजह से वो बोल नहीं पाता है। तो जब भी बोलने से खांसी आती हो और गले में कुछ खुजली जैसा फीलिंग हो तो मैंने स्पोंजिया बहुत अच्छे से यूज किया है। यूजुअली मेरी प्रैक्टिस में स्पोंजिया जब कुछ मीठा खाने से खांसी होती है उसमें मैं बहुत अच्छे से यूज करता हूँ। कार्बोवेज, ये दवाई भी मैंने बहुत अच्छे से यूज किया है, खास करके पोस्ट कोविड जो वीकनेस होती है, वीकनेस में। और ये दवाई हम जानते हैं कि जीआईटी की मेडिसिन है, गैस बन जाता है, फ्लैटस बन जाता है, और उसकी वजह से पेट की तकलीफ की वजह से सांस लेने में तकलीफ हो, पेशेंट ऐसा बोले कि मुझे डकार आए तो अच्छा लगता है, और जब निग्लेक्टेड केस ऑफ न्यूमोनिया हो और उसकी वजह से लंग्स पर इफेक्ट हुआ हो, और शाम को उसको ड्राई खांसी होती है, और उसको बोलने से और खाना खाने से खांसी आती है, ब्रीदिंग में प्रॉब्लम होता है, शॉर्ट ब्रीदिंग होता है, थोड़ा भी चले तो ब्रीदिंग में प्रॉब्लम होता है, चेस्ट में से आवाज आता है, और थिक स्टिकी येलो मुंह से कफ निकलता है, और बॉडी में ऑक्सीजन नहीं मिलने की वजह से ब्लू फेस हो जाता है, पूरी उसकी स्किन ब्लू हो जाती है, साइनोसिस बोलते हैं। और पेशेंट को हवा चाहिए, हवा चाहिए, पंखा तेज करवाएगा, विंडो वगैरह ओपन करवाएगा, तब आप कार्बोवेज यूज कर सकते हैं। और वीकनेस के लिए मैंने बहुत अच्छे से यूज किया है। ऑक्सीजन लेवल जब कम हो जाता है तब भी मैंने कार्बोवेज यूज किया है। और कार्बोवेज जैसा इंडिकेशन चाइना में आप देख सकते हो। फॉस्फोरस, फॉस्फोरस भी बहुत अच्छी दवाई है। आर्सेनिक के साथ साथ आप फॉस्फोरस दे सकते हो एज ए कॉम्प्लीमेंट्री मेडिसिन। तो सडननेस ऑफ सिम्टम्स, जहां सिम्टम्स सडनली अपीयर होती जाते हो, और सडन प्रोस्ट्रेशन मतलब एकदम वीकनेस आ जाता हो, पेशेंट फेंट हो जाता हो, और गले में दर्द की वजह से पेशेंट बोल नहीं सकता है, होर्सनेसनेस है, और ठंडी हवा में जाने से, बोलने से, हंसने से, और फ्रॉम वार्म रूम इनटू कोल्ड एयर, गर्म में से ठंडे में जाने से उसकी खांसी बढ़ जाए, या तो
मुंह में स्वीटी टेस्ट आता है, कफ की वजह से स्वीट टेस्ट आता है, और चेस्ट में कंजेशन लगता है, टाइटनेस लगता है, चेस्ट भारी भारी लगता है, और रेस्पिरेशन जो होता है वो क्विक रेस्पिरेशन होता है, सांस नहीं आने की वजह से रेस्पिरेशन फास्ट हो जाता है, न्यूमोनिया। और वर्स ऑन द लाइंग ऑन लेफ्ट साइड, जब पेशेंट लेफ्ट साइड सो जाता है, लेटता है, तो उससे सोया नहीं जाता है, तो हैवीनेस ऑफ चेस्ट, और जब कफ निकलता है, ये सब में आप फास्फोरस बहुत अच्छे से यूज कर सकते हो। रूमेक्स, ये दवाई भी मैं बहुत अच्छे से यूज करता हूँ। सबसे ज्यादा जब विंटर में खांसी होती है तब मैं रूमेक्स बहुत यूज करता हूँ। इसमें भी ऐसा है कि थोड़ी भी ठंडी हवा जाए, पेशेंट को अगर आईसीयू में है और एयर कंडीशन है, और एयर कंडीशन की जो ठंडी हवा अंदर जाती है वो उससे सहन नहीं होता है, थ्रोट में कुछ टिकलिंग सेंसेशन आएगा, और जो म्यूकस डिस्चार्ज है वो बहुत होता है, और ड्राई टीजिंग कफ, उसकी वजह से उसको रात को नींद नहीं आती है, और बोलने से उसकी खांसी बढ़ जाती है, और ठंडी हवा जैसे मैंने बताया वैसे वो इनहेल करने से या तो लेट या रात को खांसी बढ़ जाती है। और थीन वाटरी फ्रोदी एक्सपेक्शन, फ्रोदी मतलब फिन फिन जैसा, जब कफ निकलता है और स्ट्रिंगी और कफ होता है तब रूमेक्स यूज होता है। तो ठंड की वजह से जब खांसी हो तब आप रूमेक्स यूज कर सकते हैं। लेकेसिस, ये दवाई हमें पता है कि स्नेक में से बनती हुई दवाई गले पे और लंग्स पे और हार्ट पे इफेक्ट करने वाली दवाई है। तो सफोकेशन, ऐसा लगता है कि गले को किसी ने पकड़ लिया है, तो जहां सफोकेशन हो, स्ट्रेंगुलेशन हो, और कब वो रात के टाइम को, जब भी पेशेंट लेटता है या नींद में होता है और उसके प्रॉब्लम शुरू हो जाते हैं, खांसी भी रात को नींद में आती है, और जैसे ही वो सोता है तो ऐसा लगता है कि ब्रीदिंग स्टॉप हो गया है, और पेशेंट सडनली बेड में से उठ जाता है और गले के दर्द में, और पेशेंट जब अंदर से गर्मी फील कर रहा है, उससे गर्मी सहन नहीं होती है, और रात का एग्रावेशन हो तो आप लेकेसिस सोच सकते हैं। और मैंने दवाई डी डायमर, जो हमें पता है कि डी डायमर जो ब्लड टेस्ट है वो 500 से ज्यादा है तो ब्लड क्लॉट हो जाता है, ऐसा हम मानते हैं, और उसकी वजह से कई बार हार्ट अटैक आने के चांसेस रहते हैं। तो डी डायमर के केसेस में मैंने लेकेसिस 10 mg हायर पोटेंसी में फ्रीक्वेंट रिपीटेड करके बहुत अच्छे रिजल्ट लिए हैं। मैंने 4-5 केसेस में लेकेसिस 10 mg फ्रीक्वेंट रिपीटेशन करके डी डायमर में अच्छे रिजल्ट पाए हैं। पल्सेटिला, शाम को उसको पेशेंट को ड्राई खांसी होती है, लेकिन जब वो सुबह उठता है तो लूज कफ हो जाता है, और उसके साथ साथ कफ निकलता रहता है, और वो कफ कैसा होता है, ग्रीनिश कलर का कफ होता है, शॉर्ट ब्रेथ होता है, एंजाइटी, पाल्पिटेशन व्हेन लाइंग ऑन लेफ्ट साइड पेशेंट नहीं सो सकता है। और पल्सेटिला पेशेंट को बंद रूम में, जहां गर्म रूम हो वहां उसको प्रॉब्लम होता है, उसको ऐसा मन होता है कि मैं बाहर चला जाऊं। और पल्सेटिला में भी ड्राइनेस ऑफ द म्यूकस मेम्ब्रेन होता है, लेकिन पल्सेटिला पेशेंट को प्यास कम लगती है, थर्स्टलेसनेस विथ ड्राइनेस, ये पल्सेटिला का बहुत अच्छा सिम्टम्स है कि मुंह सूखता है लेकिन प्यास नहीं लगती है। लेकिन ये पेशेंट को खुली हवा में अच्छा लगता है, पेशेंट बोले कि हाँ मैं बाहर जाऊं तो मुझे बहुत अच्छा फील होता है, और साथ में कफ निकलता है, तो पल्सेटिला आप बहुत अच्छे से यूज कर सकते हैं। पल्सेटिला से ऑपोजिट ही ये दवाई है मर्कसोल। पल्सेटिला में मुंह में ड्राइनेस है, इसमें क्या है, मुंह में सलाइवा है, मुंह माउथ जो होता है वो मॉइस्ट होता है, और उसके साथ उसको प्यास भी बहुत लगती है। इसमें भी येलो म्यूकोप्यूरुलेंट मुंह से कफ निकलता है, और रात को एग्रावेट होता है। और ये एंटीसिफिलिटिक मेडिसिन है, तो हमें पता है म्यूकोरमाइकोसिस अभी जो नया फंगल इन्फेक्शन है, अगर आप उसके बारे में कुछ भी जानना चाहते हो तो मेरा अलग से वीडियो है म्यूकोरमाइकोसिस। तो म्यूकोरमाइकोसिस के केसेस में भी आप मर्कसोल यूज कर सकते हैं, क्योंकि ये एंटीसिफिलिटिक रेमेडी है, और मुंह में छाले हो जाते हैं, मुंह में से बदबू आती है, और पेशेंट राइट साइड सो नहीं सकता है, और मुंह से सलाइवेशन आता है, तब आप मर्कसोल यूज कर सकते हैं। काली बीच, ये भी मैं सजेस्ट करता हूं कि म्यूकोरमाइकोसिस के सिम्टम्स में
यूज होने वाली दवाई है, क्योंकि म्यूकरमाइकोसिस में क्या होता है, नाक से एंटर होके साइनस पे इफेक्ट होता है और आंख में और साइनस में इफेक्ट होता है। तो काली मिर्च ये नाक पे और साइनस पे इफेक्ट होने वाली दवाई है। खांसी में से जो कफ निकलेगा और नाक में से जो कफ निकलेगा, काली मिर्च का जो डिस्चार्ज है वो उसके लिए बहुत बड़ा इंडिकेशन है कि येलो एक्सपेक्टोरेशन, वेरी थिक डिस्चार्ज और रोपी लाइक डिस्चार्ज, ये काली मिर्च का डिस्चार्ज है। साइनस का पेन होता हो, नाक बंद हो जाता हो, रूट ऑफ द नोज जब पेन होता है, तब आप काली मिर्च बहुत अच्छे से यूज कर सकते हैं। स्टिक्टा-पी, ये दवाई भी मैंने अच्छे से यूज किया है, खास करके कफ के पेशेंट में। कफ कब होता है, इन्फ्लुएंजा के बाद, और ये वायरल फ्लू ही है कोविड। तो कोविड के बाद, उसके फीवर के बाद खांसी हो जाए तो आप स्टिक्टा-पी यूज कर सकते हो। वोपिंग कफ के बाद जब खांसी होती है, उसमें भी आप स्टिक्टा-पी यूज कर सकते हो। ड्राई कफ, रात को खांसी बढ़ जाती है, पेशेंट सो नहीं सकता है, और ये खांसी कफ जो है वो सुबह में लूज हो जाता है। थोड़ा भी पेशेंट इंस्पायर अंदर सांस लेगा उसको तकलीफ होगी, नाक से पानी निकलता है, और नाक से पानी, ब्रोंकियल कटहर और इन्फ्लुएंजा जब साथ में हो तो आप स्टिक्टा यूज कर सकते हो। नाक उसका ड्राई रहता है, उसकी वजह से हेडेक होता है, पेशेंट को ऐसा लगता है अगर छींक आ जाए या तो नाक से कोई डिस्चार्ज हो जाए तो मुझे बहुत अच्छा फील होगा। स्टेनम मैट, ये दवाई वीकनेस के साथ जुड़ी हुई दवाई है। यूजुअली वीकनेस की वजह से पेशेंट चेयर में बैठेगा नहीं, अपने आप को उसमें फेंक देगा, ऐसा फीलिंग आता है। बहुत वीकनेस होती है, और वो बोलने पर भी, अगर वो डेली थोड़ी बहुत भी एक्टिविटी करेगा उसको थकावट लगेगी, वो चल नहीं पाएगा, और कुछ भी काम करेगा, कोई भी एक्सरसाइज करेगा, उसको खांसी आएगी, और चेस्ट में बहुत वीकनेस फील करता है। और हंसने से, गाना गाने से, बोलने से, या तो राइट साइड सोने से उसको खांसी आती है, और साथ में जो कफ है वो बहुत इजीली निकल जाता है। येलोइश ग्रीनिश इसका कफ है स्टेनम मेटालिकम का। एस्पिडोस्पर्मा, यहाँ मैंने लिखा है सोशल मीडिया फेम, क्योंकि कुछ दिन पहले सोशल मीडिया में ये दवाई बहुत लोगों ने सोशल मीडिया में इसका वायरल हुआ, और लोग इतना लेने के लिए आ गए कि लोगों को यही था कि बस ये लेने से ऑक्सीजन का कोई प्रॉब्लम हमें नहीं होगा। जरूर सही बात है, मैंने भी बहुत अच्छे से जब भी सिम्टम्स मिले हैं मुझे, ये दवाई का यूज किया है। ये दवाई का मेरा सेपरेट वीडियो है, मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूं कि वो भी आप देख लीजिए। और ये दवाई रेस्पिरेटरी जो सेंटर्स है उसको स्टिमुलेट करके, जो डिस्पनिया मतलब ब्रीदिंग डिफिकल्टीज है और साइनोसिस का प्रॉब्लम है, उसको अच्छे से ठीक करता है। ग्रिंडेलिया, जब भी पेशेंट सोता है उसको सांस रुक जाता है, और जब भी वो बैठ जाता है तो सांस फिर से शुरू हो जाता है। तो लाइंग डाउन पोजीशन में उसको सांस नहीं आता है, और खांसी के साथ थिक कफ निकलता है, वो ग्रिंडेली का मतलब छाती में कफ जमा हुआ होता है, वो ग्रीनिश कलर का कफ निकलता है। हम बोलते हैं कि जब खांसी पक जाती है तब ग्रिंडेलिया यूज कर सकते हैं। ल्यूरोसेरेसस, खांसी में हार्ट जब इन्वॉल्व होता है, और कार्डियक पेशेंट को जब खांसी आती है, ग्रास्पिंग फॉर द ब्रेथ, ग्रास्पिंग फॉर द ब्रेथ है इसका बहुत बड़ा सिम्टम्स है। पेशेंट अपना हाथ अपनी चेस्ट पे रखेगा, और उसके जो पल्स है वो काफी इरेग्युलर रहेंगे, और पाल्पिटेशन, उसको हृदय की धड़कन सुनाई देगी। ये सब ल्यूरोसिस का सारे सिम्टम्स थे। अभी ये सारी दवाइयां मैंने डिस्कस की, तो मोस्ट ऑफ द मेडिसिन में 30 पोटेंसी में ही यूज करता हूं, और मैंने बताया वैसे लेकेसिस्टेनियम में यूज किया है, बाकी 30 पोटेंसी में रिपीटेड देने से मुझे अच्छे रिजल्ट मिले हैं। अभी जो सिम्टम्स मैंने रेपर्टरी में से लिए हैं, रेपर्टरी में कहा हम ये कोविड के पेशेंट्स के सिम्टम्स देख पाते हैं, उसका कुछ स्क्रीनशॉट मैंने लिया है, वो अब हम देखते हैं। एक कैंट का रूब्रिक है कि कफ टॉकिंग, मुझे बहुत कॉमन सिम्टम्स मिला है कि जब भी सर हम बात करते हैं खांसी शुरू हो जाती है, तो कैंट रेपर्टरी में 78 रेमेडीज है।
3 मार्क में है ड्रोसेरा, रूमेक्स और सैनिकुला। ये 2 मार्क की मेडिसिन है। अर्जेंटम नाइट्रिस्कम से लेके स्टेनम भी आ जाता है, ट्यूबरकुलिन भी आ जाता है, मर्कसोल, लेकेसिस, हेपारसल, हमने जो भी डिस्कस किया वो सारी मेडिसिन यहाँ आ जाती है। ये 1 मार्क की मेडिसिन है, एंटम टार्ट है, अर्जेंटम मेटालिकम है और कोकस कैक्टी, क्रोटोलस ओरेडल्स, फेरमफोस, काली बीज, ये सारी मेडिसिन आ जाती है। अब न्यूमोनिया, कफ आफ्टर न्यूमोनिया, ओनली वन रेमेडी दैट बाल्सम पेरो। एक ही ये रूब्रिक में एक ही मेडिसिन है बाल्सम पेरू। वहां लूज कफ होता है और जो कफ निकलता है वो थिक क्रीम कलर का, येलोइश व्हाइट, और कफ की आवाज आती है, डेबिलिटी साथ में होती है, वीकनेस, और नाक से भी थिक डिस्चार्ज निकलता है। ये बाल्सम पेरू का सिम्टम्स है। और कफ आफ्टर न्यूमोनिया, ओनली रेमेडी इन रेपर्टरी दैट बाल्सम पेरू। ऐसे ही है कफ इन न्यूमोनिया, पेशेंट हैज टू सिट अप, मस्ट सिट अप, ओनली रेमेडी स्पोंजिया। और हमने स्पोंजिया का आगे पूरा डिस्कस भी कर लिया है कि स्पोंजिया के क्या सिम्टम्स में हम इंडिकेट कर सकते हैं। कफ वायलेंट आफ्टर न्यूमोनिया, ओनली वन रेमेडी दैट्स कैलकेरिया आयोडाइड। एक क्रॉनिक कफ की मेडिसिन है और उसमें ब्रीथिंग डिफिकल्टी है, फीवर विथ ग्रीन एक्सपेक्टोरेशन, ये कैलकेरिया आयोडाइड का सिम्टम्स है। कुछ मुझे ऐसे भी पेशेंट मिले हैं, उन्होंने बताया कि जब हम डीप ब्रीथ करते हैं, ऊंडे श्वास लेते हैं, तो हमें प्रॉब्लम होता है, खांसी शुरू हो जाती है। इसके लिए मैंने ये कंप्लीट की रूब्रिक लिया है और वहां 80 रेमेडीज है। कफ एग्रावेशन ड्यूरिंग द फीवर, जब फीवर आता है तब खांसी बढ़ जाती है, उसके लिए 85 रेमेडीज है। एकोनाइट, आर्सेनिक, फॉस्फोरस, बेलाडोना, ब्रायोनिया, चाइना, ये सब आप देख सकते हो, कार्बोवेज। कफ एग्रावेशन फ्रॉम एक्सर्शन, थोड़ा भी मूवमेंट्स करे, थोड़ा पर एक्सर्शन हो तो खांसी शुरू हो जाती है। उसमें 33 रेमेडीज है कंप्लीट रेपर्टरी में। कफ, देयर इज अ सेंसेशन इन लेरिंग्स, समथिंग लाइक फॉरेन बॉडीज, उसके लिए 13 रेमेडीज है, बेलाडोना से लेके लोबेलिया तक आप देख सकते हैं। और कफ ड्यूरिंग द इन्फ्लुएंजा, ये फ्लू है, वायरल फ्लू, और उसके वक्त जो होता है खांसी, उसमें 11 रेमेडीज है। और कफ आफ्टर द इन्फ्लुएंजा, जैसे हमने स्टिक्टा में देखा, इस तरह से 9 रेमेडीज है कफ आफ्टर द इन्फ्लुएंजा। ये सारे कंप्लीट रेपर्टरी में से मैंने रूब्रिक लिए हैं। तो आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको कोविड के पेशेंट्स में और पोस्ट कोविड ट्रीटमेंट करने में यूजफुल होगा। थैंक यू वेरी मच।